जब मैं नया नया कॉलेज में गया था तो मेरी दोस्ती उन लड़कों के साथ होती है जिनका काम नहीं होता सीधे को पुट्ठा करना, पुट्ठे को सीधा करना। मुझे उनसे पता चलता है कि अगर आप कप सिरप की बोतल को पूरी खटक जाते हो तो आपको होते तगड़े वाले नशे। बकचोदी मत कर लौड़े। नहीं, मजाक नहीं कर रहा, रील को सेव करो, मैं बताता हूँ कैसे। 2016 में इंडियन गवर्नमेंट एक कप सिरप को बैन करती है, जिसका रीजन था मार्केट में इसका यूज तो हो रहा था पर नशे के लिए। देखो, कोडीन और ए वाला सॉल्ट जो भी है, ये दोनों सॉल्ट यूज होते हैं कफ प्रॉब्लम के लिए, बट इनका ओवर यूज करने से हेलुसिनेशन, नींद आना जैसे सिम्टम आपको शो करते हैं, जो कि नशेड़ियों को ही चाहिए सब। और कोडीन उस सिरप का मेन इंग्रेडिएंट था। अगर तुम्हें नहीं पता तो बता दूं, कोडीन एक नारकोटिक ड्रग है जो कि आपके लाइफ के लोड़े लगाने के लिए काफी है। तो शेयर करो अपने नशेड़ी फ्रेंड को।